अस्सलाम वालेकुम। आपने जो कैपेसिटर लगाना है मोटर आपके पास है, अगर आप अनाड़ी भी है ना तो आप कैपेसिटर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए तो आपके पास ये रनिंग वाली तार है, जो मोटी तार है ये रनिंग है, और जो बारीक तार हम लोगों ने यहाँ पे रखी है ये है स्टार्टिंग वाली। ठीक है, ये रनिंग है और ये स्टार्टिंग वाली है। अब इस साइड पे भी यही कंडीशन है, ठीक है, स्टार्टिंग और रनिंग। हमने जो कैपेसिटर लगाना है ये स्टार्टिंग और रनिंग के दरमियान में लगाना है, पैरेलल कनेक्ट करना है। यहाँ पे हम एक कैपेसिटर लगा लेंगे, एक ऐसे कैपेसिटर लग जाएगा, और एक यहाँ पे हम बेस दे देंगे, और यहाँ पे दूसरा